दोस्तों, बकरी और उसके बच्चे मजे से खेतों में घास खाते थे और फुर्सत भरी जिंदगी जीते थे। एक दिन बकरी की आंख लग जाती है। तभी पीछे से चुपके से एक शेर आ जाता है। बकरी को सोता हुआ देखकर शेर उस पर हमला कर देता है और उसे खा जाता है। ये सब देखकर बकरी के बच्चे डर जाते हैं और इधर उधर भागने लगते हैं। ये सारा मंजर एक भली गाय देख रही होती है। वह बकरी के बच्चों के पास आती है और उन्हें प्यार करती है। गाय बकरी के बच्चों को गोद ले लेती है। फिर अचानक से वही शेर वापस आ जाता है। जैसे ही वह बकरी के बच्चों की तरफ बढ़ता है, गाय उसे मारकर भगा देती है। बकरी के बच्चे अब निश्चिंत होकर गाय के साथ रहने लगते हैं और उसे खूब सारा प्यार करते हैं। तो दोस्तों, क्या अब तक आपने इस भली गाय के लिए एक लाइक नहीं किया?